जंगल में एक बार फिर सुबह हो चुकी थी। रानो चिड़िया अपने छोटे से पेड़ के घर में अपने बच्चों को खाना खिला रही थी। वहीं पास में रानी चींटी अपने सैनिकों के साथ दाने इकट्ठे कर रही थी। अरे रानी बहन, तुम तो आज भी पूरी लगन से काम में जुटी हो। हर रोज तुम्हें इस तरह मेहनत करते देखती हूँ तो सोचती हूँ क्या कभी थकती नहीं हो। क्या करे रानो बहन, बरसात आने वाली है, हमें पहले से तैयारी करनी होगी। अगर अभी मेहनत नहीं करेंगे तो मुश्किल समय में क्या करेंगे। मैं भी अपने बच्चों के लिए दाना दुनका जुटाती हूँ, लेकिन तुम्हारी तरह इतनी दूर की नहीं सोचती हूँ। लेकिन तुम्हारी मेहनत और लगन देख मुझे भी प्रेरणा मिलती है। फिर दोनों हंसती हैं और मिलकर काम करती है। लेकिन वहीं जंगल के दूसरे कोने में कालू कौआ जंगल की चिड़ियों से पैसे ऐंठने और डराने की योजना बना रहा था। अब की बार इन पक्षियों से जंगल टैक्स वसूला जाएगा। मैं हूँ इस जंगल का असली राजा और राजा को चाहिए टैक्स, जंगल टैक्स। हर दाना, हर तिनका, हर फल पर अब मेरा हक होगा। जो पक्षी टैक्स नहीं देगा उसका घोंसला छीन लूंगा, उसके अंडे तोड़ दूंगा और उसके बच्चों को आसमान में उड़ने से पहले ही गिरा दूंगा। वह अपने पंखों को झटकता है और जोर से कांव कांव करता है, जिससे जंगल में डर का माहौल बन जाता है और उड़ जाता है और एक पेड़ पर जाकर बैठता है। ये तिनका, ये भी मेरा है, ये फल, ये भी मेरा है। इस जंगल में जो कुछ भी है वह सब मेरा है और जो मेरी बात नहीं मानेगा उसका अंजाम बुरा होगा। उस पेड़ के नीचे कुछ पक्षी फल कहाँ रहे थे जो कालू की बात सुनकर डर जाते हैं। तैयार हो जाओ मेरे जंगल टैक्स के लिए। कल सुबह तक हर पक्षी को अपना हिस्सा देना होगा, नहीं तो परिणाम भुगतने के लिए तैयार रहो। पंचायत पेड़ पर जंगल के सभी पक्षी आए हुए थे। रंग बिरंगे पंखों वाले तोते, मधुर स्वर में गाने वाली बुलबुलें, चंचल मैनाएं और शांत कबूतर, सभी की आंखों में चिंता की झलक थी। कालू कौआ की धमकियों और अत्याचारों ने पूरे जंगल में भय का माहौल बना दिया था। साथियों, कालू कौआ ने हमारे शांतिपूर्ण जीवन को खतरे में डाल दिया है। वह हमसे जंगल टैक्स वसूलना चाहता है और जो मना करे उसे सजा देने की धमकी दे रहा है। हमें एकजुट होकर इसका सामना करना होगा। मुझे भी कालू ने धमकी दी है, वो हमारा घोंसला तोड़ देगा। हमें एक होना होगा, लेकिन कोई लीडर चाहिए। हम लड़ाई नहीं चाहते, लेकिन अन्याय भी नहीं सहेंगे। मैं और रानी मिलकर रास्ता निकालेंगे। वहाँ आए सभी पक्षियों ने राणों की बात पर सहमति में अपना सिर हिलाया और रानी चींटी की सेना ने सुरक्षा की जिम्मेदारी ली।